और इसीलिए जब भी हम खाना खाते हैं तो हमें अचानक से खांसी आना शुरू हो जाती है। जब भी हम कोई चीज खाते हैं तो वो हमारे स्टमक में जाती है, लेकिन उसके साथ ही एक सांस की भी नाली होती है जिसे हम ट्रैकिया कहते हैं। ये ओएसोफेगस के ठीक साथ ही होती है। ट्रैकिया के ऊपर एक छोटा सा कैप होता है जो कि बार बार खुलता और बंद होता है ताकि खाने का जर्रा अंदर ना जा पाए। लेकिन जब हम जल्दी जल्दी से खाना खाते हैं तो वो भी तेजी से बंद और खुलता है जिससे खाने का जर्रा उसमें चला जाता है। इसीलिए कहते हैं कि हमें खाना खाने के दौरान बोलना नहीं चाहिए और आराम आराम से खाना चाहिए।